Hello everyone, welcome to Unacademy Studios Race, which is the largest channel for UPSC CSE preparation. And my name is Vijay Kumar and I'm an educator on Unacademy Studios Race as well as on Unacademy Plus platform. And on this Unacademy Studios Race, I'm going to come up with some of the innovative courses on geography. And in one such kind of innovative course, I have brought up like Mastering Geography Through MCQs. Here, you would be learning how to solve MCQs through different methods, and along with that, you will also learn some of the different core areas of geography. And this is a 100 lecture series, and in this 100 lecture series, I'll try to cover almost all the aspects of geography which have been included in your GS paper 1. Done. So, and let me introduce myself. Like, I did my civil engineering from JNTU Hyderabad, and along with that, I have my master's clear from Madras University, and also I have 5 years of teaching experience in geography and other subjects related with geography like environment as well as disaster management. And why I have opted teaching, because I am very much passionate towards teaching, especially the geography subject, to the UPSC civil servants who are going to crack civil services. And I'll show you like what is the Unacademy Plus platform. This is the online platform which will help you in becoming a civil servant. Like, आपको अगर गोल हो IAS बनने का, IPS बनने का, this is the only platform where you can crack the examination through this platform by just sitting at your home, just get the subscription done and open your laptop and a book in front of you, and along with that, just a paper in front of you will make clear to crack civil services. And this is the very effective method whereby you will understand the beauty of this Unacademy Plus when you come and subscribe towards this Unacademy Plus platform. And if you see on this Unacademy Plus platform, daily you would be having some good amount of live classes, like more than 30 plus live classes happen on this platform on different subjects like geography, history, economy, polity, and other smaller subjects like smaller inclusions in GS paper 1, 2, 3, 4, like ethics, like international relations, as well as some other subjects. Clear? So in this way, you will be like able to reach, you will be able to cover the entire syllabus by using this platform, and daily 30 plus lectures, live lectures are present on this platform. And if you see, it is not only live classes, we would also have some good doubt clearing sessions which are present, whereby the different course made by different faculty for alternate days, he will be exclusively maintaining some of the doubt clearing sessions where you can enjoy and you can clarify your doubts. You may post your doubts and you can clarify your doubts. Along with that, on this particular platform, you will also have the test series, like test series on basis of NCRT, test series on basis of subject wise, and test series on basis of different combination aspects, like combination of all the subjects and all. And alternatively, you will also have different quiz. Clear? If you are going to see a course continuously, in between every course, for every alternate 3 to 4 days, you will be having a quiz on the basis of the concepts which have been taught by the educators. And hence, I personally guarantee you that you would be experiencing a personalized learning on this Unacademy Plus platform. And if I say the personalized learning itself means like बहुत सारे जो मेरा लेक्चर अभी देख रहे हो, आपको एक डाउट आया होगा, लाइक why not offline. क्लियर? सो ऑफलाइन में बहुत ज्यादा टाइम बर्बाद हो जाएगा, लाइक ट्रैवलिंग में टाइम निकल जाएगा एंड वेटिंग में टाइम निकल जाएगा. बट ऑनलाइन में ये नहीं है, क्लास का शेड्यूल डिसाइड हो जाएगा, एंड वो जो भी क्लास का शेड्यूल है, दैट पर्टिकुलर क्लास शेड्यूल क्लियर वुड बी ऑन दैट पर्टिकुलर टेंटेटिव टाइम, एंड यू कैन जस्ट सिट एंड वॉच. एंड इफ यू हैव मिस्ड द लाइव लेक्चर, यू कैन जस्ट सी द रिकॉर्डिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर लेक्चर. हेंस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म 100% विल बेनिफिट यू. Clear? So you can watch it n number of times, like you can repeatedly watch the lectures. And also there are many advantages, like time management easily ho payenge, like there is nothing like previously there was a notion like pehle kya hota tha, like only coaching centers jo bhi Delhi mein hai wahan pe civil services ki taiyari hoti thi. But ab aisa nahi hai, jo aapka room hai, jo aapka kamra hai, उसमें आप सिर्फ बैठ के सिविल सर्विसेज क्रैक कर सकते हो विद मिनिमम अमाउंट ऑफ एफर्ट विच यू पुट. क्लियर? एंड हाउ टू रीच टू द Unacademy Plus प्लेटफॉर्म, आई लेट यू नो दैट दीज आर सम ऑफ द ऑसम एजुकेटर्स
who are present on this particular platform, clear? So who have dealt different subjects in very efficient way. Like apart from this, you have Brunal sir who teaches on Unacademy Plus platform, you have Rizwan sir who teaches geography, and bahut sare aisa lecturers hai, like bahut sare educators hai, like almost all India se cover hua hai. Like 79 plus top educators are present on this platform who comprehensively deals each and every subject very effectively, which will help you in understanding the subject completely. And hence these individual courses, pehle kya hota tha, ek individual course le liya to module base pe ho jata tha, but ab aisa nahi hai. Taki aapko pura preparation bane online IAS, like online coaching jo bhi hai, ऑनलाइन का जो प्लस प्लेटफॉर्म है वहां से आप डायरेक्टली आईएएस बन सकते हो, क्लियर? सो मॉक टेस्ट दिखा देता हूं थोड़ा बहुत. ये मॉक टेस्ट है, लाइक जो भी कंडक्ट किया है वो आप एंजॉय कर सकते हैं. लाइक मॉक टेस्ट से क्या होगा, आपका बेहतर रीडिंग बन जाएगा, लाइक रिवीजन हो जाएगा, उसका सॉल्यूशन देखते ही आपको पता लग जाएगा कि कहां पे आप मिस्टेक कर रहे हो. ऐसा चीज बहुत सारे आपको पता लग जाएंगे, लाइक यू कैन इजीली एवेल्युएट योरसेल्फ, एवेल्युएशन इजीली हो जाएगा. लाइक यू कैन एवेल्युएट, लाइक फॉर एग्जाम्पल आप ये मान लीजिए, लाइक पहला टेस्ट में अगर आप 30 नंबर ले रहे हो 100 को, मान लीजिए दिस इज नॉट अ बैड स्कोर इन द फर्स्ट टेस्ट, वेरी फर्स्ट टेस्ट, एटलीस्ट आपको ये पता होगा लाइक आपको सिर्फ लाइक और 70 स्टेप्स वॉक करना है. ये होता है एवेल्युएशन. सो कंटिन्यूअस एवेल्युएशन से क्या होता है ना, लाइक यू विल इजिली एबल टू अंडरस्टैंड वॉट यूपीएससी इज expecting from you. That is what we make on this test series which we conduct on this particular platform. And how to reach here? Just open Play Store app and Play Store open करते ही Unacademy Learning app पे क्लिक करिए और install button दबाइए. You will be redirected towards this page. And ये page जब भी दिखेगा उसके नीचे जो भी plus symbol दिख रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए. And immediately as soon as you click on the plus symbol, you will be redirected towards this page. And यहाँ पे आपको डालना है UPSC CSE. Immediately आप UPSC CSE डाले तो आप ये पेज पे पहुंच जाएंगे. यहाँ पे आपका मंथली वेरी नॉमिनल पे है, लाइक एक मंथ को 7000 रुपए बस. ये बहुत कम, लाइक इट इज वेरी नॉमिनल इन नेचर. अगर आप 12 महीने को देखें पर मंथ इट इज ओनली 2917, बट ये पे करना होता है लाइक विद इन लमसम अमाउंट 35000 एक बार पे करना होता है. लाइक 12 मंथ्स का प्राइस 35000 है एंड 24 मंथ का प्राइस 56000 है. ये सोच लीजिए अगर 56000 में पूरा पूरा आपका यूपीएससी प्रिपरेशन बन जा रहा है, you are experiencing huge amount of like the education, like which you get, the knowledge which you get, chahe wo current affairs ho, history ho, polity ho, geography ho, you will be easily able to understand these things in a very effective manner. And ye prices jo bhi hain ye October 1st se revise hone wala hai. Like from October 1st these prices are going to be hiked. So people who are planning to take the subscription of the Unacademy Plus platform, please try to get the subscription done immediately within this week. Kyunki October 1st se jo bhi ho raha hai, like pata nahi like kitna increase ho raha hai, but hike is there, 100% there would be hike in this valuables which are present. And agar aapko isme bhi agar discount chahiye, thoda bahut discount mil jayega. Like aap agar Vijay promo code use kare, done, and apply button pe daba dijiye, एंड आपको ये 35000 कन्वर्ट हो जाएगा 31500 पे. डायरेक्टली आपको ये विजय प्रोमो कोड यूज करते ही 10% का डिस्काउंट मिल रहा है ऑन द प्लस प्लेटफॉर्म. लाइक ये एंजॉय कर दीजिए, ये प्रोमो कोड यूज कर दीजिए ताकि आपको 10% ज्यादा डिस्काउंट मिले, आपका ज्यादा बेनिफिट बने. एंड ये अप्लाई होगा 24 मंथ को भी, ये 24 मंथ पे भी यही कोड यूज करना है. जब आप 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हो, ये कोड यूज करके जब भी आप अप्लाई बटन दबाते हैं, 56000 कन्वर्ट्स एज 50400, डन. सो हेंस प्लीज ट्राई टू गेट द सब्सक्रिप्शन डन बिफोर अक्टूबर 1st. जस्ट प्लान टू मेक इट ऑफ विद इन 2-3 डेज सो दैट यू विल एंजॉय इट वेरी नॉमिनल कॉस्ट, आप एंजॉय करेंगे, ये सारे लेक्चर्स एंजॉय कर देंगे. एंड हमारा लेक्चर में मूव हो जाता है, इस लेक्चर में मैं हर लेक्चर में 15 क्वेश्चन उठा के ले आता हूं. एंड ये क्वेश्चन को थोड़ा बहुत मिसमैच करके आपको 30 सेकेंड टाइम दूंगा. एंड 30 सेकेंड टाइम है, आपको क्वेश्चन पढ़ना है, ऑप्शन को चूज करना है एंड कमेंट बॉक्स में डालना है ताकि आपका फाइनल रिजल्ट आप देख सके. अगर 10 क्वेश्चन से ज्यादा आपका करेक्ट हो रहा है, 100% यू आर ऑन राइट ट्रैक. अगर 10 क्वेश्चन से अगर आप नीचे जा रहे हैं, लाइक 8 क्वेश्चन, 7 क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन, राइट, तो आपको और बहुत मेहनत करना पड़ेगा, इससे आपका एवेल्युएशन हो जाएगा. एंड 30 सेकेंड इसीलिए दे रहा हूं आपको
कि यूपीएससी में जनरली क्या होता है, लाइक एक मिनट में एक क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, एंड एक मिनट में बहुत सारे एस्पिरेंट्स ऐसा कमेंट करते हैं लाइक टाइम मैनेजमेंट जो भी है ये नहीं हो पाता। यूपीएससी सिविल्स प्रीलिम्स में जब बैठते हो मई मंथ में या जून मंथ में, तब पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाते। तो यही रीजन है, अगर आप यहां से शुरू करें लाइक 30 सेकेंड में प्रैक्टिस क्वेश्चन पूरा पढ़ना और ऑप्शन को पिकअप करना एंड कमेंट बॉक्स में डालना, ये अगर आप स्ट्रैटेजी मान के चूज करें 100% ये एक मिनट तो बहुत हो जाएगा आपको यूपीएससी सिविल सर्विसेज में। डन, इसीलिए हर एक क्वेश्चन को आपको 30 सेकेंड टाइम दूंगा, 30 सेकेंड टाइम दूंगा, एंड वो 30 सेकेंड में आपको आंसर निकालना है इस क्वेश्चन से एंड आपको डालना है कमेंट बॉक्स में। डन, लेट्स स्टार्ट अप विथ फर्स्ट क्वेश्चन। Then, your 30 second time is done. Clear. अब ये पढ़ लेते हैं। Consider the following statements. This region is bound by Drakensberg Mountain in the east. Drakensberg Mountain कहाँ पे, ये आपको ढूंढना है। Drakensberg Mountain होता है South Africa में। So in South Africa region we have the Drakensberg Mountain range. Clear. And these are rolling plateaus with varying heights ranging from 600 to 1100 meters. ठीक है, टेम्परेचर वेरीज फ्रॉम 5 degrees एंड 10 degrees एंड जुलाई इज द कोल्डेस्ट मंथ। ये सही है भाई, जुलाई इज द कोल्डेस्ट मंथ, तो 100% विंटर सीजन होगा। जब समर नॉर्थन हेमिस्फीयर में होगा, सदर में विंटर होगा, जुलाई में हमारे को समर है नॉर्थन हेमिस्फीयर में, तो ऑब्वियसली ये रीजन तो सदर हेमिस्फीयर में रहना ही रहना है। गोल्ड एंड डायमंड माइनिंग आर मेजर ऑक्यूपेशन ऑफ द पीपल इन दिस रीजन। देन सो गोल्ड कहां पे ज्यादा मिलता है, गोल्ड एंड डायमंड्स वेयर डू दे फाउंड गोल्ड एंड डायमंड्स दे आर जनरली फाउंड, गोल्ड एंड डायमंड दे आर जनरली फाउंड इन साउथ अफ्रीका रीजन। क्लियर, सो इन द रीजन, इन साउथ अफ्रीका रीजन वी वुड बी फाइंडिंग गोल्ड एंड डायमंड। विच ऑफ द अबव स्टेटमेंट्स रिफर्स टू, क्लियर, द आंसर इज वेल्ट्स। ये जो भी एक्सप्लेनेशन दिया है ये टेम्परेट ग्रासलैंड्स के बारे में दिया है, एंड ए टेम्परेट ग्रासलैंड्स इन साउथ अफ्रीका में जो भी होगा उसको हम वेल्ट से कहलाते हैं। लाइक स्टेपिस होगा रशिया में, पंपास होगा साउथ अमेरिका में, डाउन्स होगा, दे आर द टेम्परेट ग्रासलैंड्स इन ऑस्ट्रेलियन रीजन। क्लियर, सो इन ऑल दिस गिवन ऑप्शंस वेल्ट्स इज द परफेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। क्लियर, ये थोड़ा बहुत पढ़ लीजिए, लाइक द टेम्परेट ग्रासलैंड्स ऑफ साउथ अफ्रीका आर कॉल्ड एज वेल्ट्स। We have Kalahari Desert. On the northeastern parts, high vents are located to that attain a height of more than 1600 meters in some places. The tributaries of the rivers Orange and Limpopo drain this region. ये Orange and Limpopo जो भी basin है, ये आपको याद रखना है. These are the gold reserves and diamond reserves of the world. Done. So in this way, this becomes perfect option for your question. Second question. 30 second time starts now. Done. So which of the following trees are of temperate deciduous type? Temperate mein deciduous forestry hoga. Choose the correct answer using the quotes below. It's beech, poplar, oak and elm. All these species which are present, all of these they are the like species which are present in the temperate deciduous forest trees. ये स्पीच लाइक ये स्पीसीज को थोड़ा बहुत याद रख लीजिए, दिस विल बी द परफेक्ट लाइक स्पीसीज विच आर फाउंड इन टेम्परेट ग्रासलैंड लाइक टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट्री, एंड हेंस ऑल ऑफ दिस बिकम्स द ऑप्शन। डन,
Temperate deciduous forestry is a biome that has many deciduous trees which drops their leaves in the winter season. So the dry condition jo bhi hai usko accumulate karne ke liye. And these forests are also known as broadleaf forest because the trees have wide flat leaves. Clear? And maple, oak, beech, elm, poplar, chestnut, hickory, ek are some of the tree species found in this region. Clear? So aisa solution main sabko like diya hua. Question जब भी हो जाते हैं, solution पता लग जाते हैं आपको, तब आप क्या करें, solution पे थोड़ा बहुत pause कर लीजिए and पूरा पूरा note कर लीजिए, आपका notes जो भी है, आपका notes जो भी सामने रखना है उसको रख लीजिए and उस पे थोड़ा बहुत ये solution को लिख लीजिए. Then hence option D is perfect. Third one. And your time is up. Clear? Winters are very cold in the continental steppes of Eurasia when compared to the steppe type of climate in southern hemisphere. Like jo bhi steppes hota hai, they are very much far away from the maritime influence. They are very much far away from the maritime influence. Jo bhi aap steppes ko dekhenge Eurasia mein, like in the Europe region and in the Russian region, you will be having at the central location of the continent, which is far away from the oceanic bodies. But southern hemisphere ka jo bhi steppes aapko dekhe, they are very much closer to the seas. Clear? Hence, large distance from sea in the southern hemisphere, clear, compared to the steppe type climate in southern hemisphere, what is the perfect option? A large geographical extent of steppes in Eurasia, this is not. Blowing of Chinook winds in southern hemisphere, Chinook to North America may blow hoga. Presence of warm Humboldt current warm hota hi nahi, ye cold oceanic current hai. Hence large distance from the sea, this is the major reason, this is the major reason for this particular question. Done. So hence D becomes the option. Chinook blows in the northern hemisphere in Eurasia due to enormous distance from the sea. The moderating effects of sea do not affect the climate at all and the winters become very cold. This is the major option for this particular question. Done. Hence we'll move into next question. Ye thoda description diya hu. Last 10 seconds. Here, westerlies come all the year round and there is tendency towards an autumn or winter maximum rainfall. Light snowfall in the winter, ports are ports are never frozen, but frost do occur on cold nights. The seasons are very distinct. This type of climate describes. तो यहाँ पे स्नोफॉल होगा, ये की पॉइंट पकड़ लो. विंटर और ऑटम मैक्सिमम रेनफॉल होगा. पोर्ट्स आर नेवर फ्रोजन. क्लियर? सीजन्स हैव वेरी डिस्टिंक्ट. स्नोफॉल कहाँ कहाँ पे होता है, ये सब ट्रॉपिकल लोकेशन में होता है. पहले एलिमिनेट कर देते इसको. नेक्स्ट, मॉइस्ट कॉन्टिनेंटल मिड लैटिट्यूड टाइप, मैरिन वेस्ट कोस्ट क्लाइमेट. क्लियर? सो ये सारे तो आंसर नहीं होगा, आंसर तो ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट होगा. मैं आपको बता देता हूं, ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट जो भी है, like it falls under cold temperate western margins. ये याद रखने की चीज है. मैं आपको एक टेबुलर कॉलम दिखा देता हूं, ये थोड़ा याद रख लीजिए एंड कहां पे भी आए टेबुलर कॉलम को यूज कर दीजिए थोड़ा. डन. से लेकर 30, 45, 65 एंड 90. डन. डन. ये टेबुलर कॉलम थोड़ा बहुत याद रख लीजिए, ये लैटिट्यूड बेसिस पे डिवाइड कर रहा हूं. 0, 5, 30, 45, 65, 90. डन. सो दिस इज व्हाट यू हैव टू लाइक प्रेजेंट ओवर हियर. लाइक ये 0 to 5 में होगा इक्वेटोरियल टाइप ऑफ क्लाइमेट. ये जो भी लाइन में दिखा रहा हूं 0 to 5, यहाँ पे आपको लाइक बनेगा इक्वेटोरियल टाइप ऑफ क्लाइमेट. एंड नेक्स्ट होगा ट्रॉपिकल क्लाइमेट. तीन ट्रॉपिकल क्लाइमेट है,
एक होगा डेजर्ट टाइप ऑफ क्लाइमेट वेस्टर्न मार्जिन्स पे सब ट्रॉपिकल लोकेशंस पे डन एंड बीच में होगा सवाना सवाना टाइप ऑफ क्लाइमेट ट्रॉपिकल ग्रासलैंड होगा एंड ये कोने पे होगा मॉनसूनल टाइप ऑफ क्लाइमेट और मेरीटाइम टाइप ऑफ क्लाइमेट इतने याद रख लीजिए थोड़ा ट्रॉपिकल में वेस्टर्न मार्जिन पे डेजर्ट होगा कॉन्टिनेंटल मार्जिन पे सवाना होगा एंड ईस्टर्न मार्जिन पे मॉनसून होगा एंड अगर आप वार्म टेम्परेट देखें 30-45 को वार्म टेम्परेट बोलेंगे यहाँ पे मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट बनेगा और यहाँ पे स्टेपी टाइप ऑफ क्लाइमेट बनेगा एंड यहाँ पे चाइना गल्फ या नटाल टाइप ऑफ क्लाइमेट वार्म टेम्परेट में ईस्टर्न मार्जिन चाइना गल्फ नटाल एंड कॉन्टिनेंटल मार्जिन स्टेपी टाइप ऑफ क्लाइमेट एंड वेस्टर्न मार्जिन मेडिटेरेनियन टाइप थोड़ा ऊपर चले आते हैं लाइक कूल टेम्परेट में यहाँ पे होगा ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट एंड यहाँ पे होगा साइबेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट एंड यहाँ पे होगा लॉरेंशियन टाइप ऑफ क्लाइमेट एंड दिस इज पोलार टाइप ऑफ क्लाइमेट ऊपर जो भी मैं दिखा रहा हूँ 65-70 डिग्री लैटिट्यूड से 90 डिग्री लैटिट्यूड तक ये पोलार टाइप ऑफ क्लाइमेट को एक्सपीरियंस करेगा देन ये टेबुलर कॉलम ऐसे ही उठा के कोई भी कॉन्टिनेंट में डाल दो आपको पूरा क्लाइमेट्स मिलेंगे ऐसा नहीं कि ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट सिर्फ ब्रिटिश में रहना है ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट नॉर्थ अमेरिका पे रहेगा चिली पे रहेगा एंड ऑस्ट्रेलिया पे भी रहेगा लाइक ये टेबुलर कॉलम जो भी है ये चार्ट जो भी है इसको आप सीधा सीधा उठा के कॉन्टिनेंट का लैटिट्यूड एक्सटेंट में डाले तो आपको वो क्लाइमेट मिल जाएगा चाहे तो आप डेमो कर सकते हो लाइक एटलास ओपन करके कॉन्टिनेंट जो फिजिकल एंड पॉलिटिकल बाउंड्रीज दिया है उसके पीछे अगर आप देख लिए वहां पे आपको क्लाइमेटिक रीजन्स मिल जाएंगे हेंस दीज पर्टिकुलर थिंग्स विच आर प्रेजेंट दे आर एब्सोल्युटली राइट ये टेबुलर कॉलम को याद रख लीजिए एंड ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट जो भी वेस्टर्लीज कम ऑल अराउंड द ईयर तो वेस्टर्लीज ब्लो होगा फ्रॉम सब ट्रॉपिकल लोकेशंस ऐसा डन सो ऑब्वियसली ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट विल हैव द इन्फ्लुएंस ऑफ वेस्टर्लीज एंड वेस्टर्न मार्जिन को बहुत ज्यादा बारिश दे देंगे वेस्टर्लीज हेंस दैट इज द रीजन वाई रेनफॉल वुड बी मोर इधर इन ऑटम और विंटर सीजन डन सो हेंस ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट थोड़ा बहुत पॉज करके ये पूरा पढ़ लीजिए इसका नोट फ्रेमवर्क बना दीजिए हेंस यू विल बी एक्सपीरियंसिंग गुड अमाउंट ऑफ नॉलेज फ्रॉम दिस सॉल्यूशन बेस्ड प्लीज ट्राई टू नोट ऑल दीज पॉइंट्स विच हैव बीन गिवन डन नेक्स्ट कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स 32nd टाइम स्टार्ट्स नाउ डन कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स ये पढ़ लेते कुछ तो डिस्क्रिप्शन दिया है यहाँ पे डिस्पाइट बीइंग इन कूल टेम्परेट रीजन वेस्टर्न यूरोप डज नॉट एक्सपीरियंस एक्सट्रीम क्लाइमेट सो वेस्टर्न यूरोप जो भी है ताकि मैं जो भी दिखाया था लाइक ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट हो या थोड़ा बहुत नीचे हो दैट डजंट एक्सपीरियंस एक्सट्रीम क्लाइमेट ये देख लेते ऑप्शन दिया हो इसके ऊपर वेस्टर्न मार्जिन ऑफ यूरोप अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ईस्टर्लीज Is it right? Absolutely wrong. Western margins of the Europe, as मैंने जो भी दिखाया था, they are under the continuous influence of westerlies. Done. So easterlies तो बराबर गलत है. कहाँ पे भी one देखे, उसको थोड़ा काट लीजिए. इधर B होगा नहीं तो D होगा. Done. Next, the North Atlantic drift moderates the overall temperature. This is absolutely true. Hence, only two becomes the option. ये North Atlantic drift होता क्या है? मैं थोड़ा बता देता हूँ इसके बारे में. Like option B is the right statement. लाइक ये नॉर्थ अमेरिका कोस्ट हो गया यहाँ पे ये गल्फ स्ट्रीम वार्म ओशनिक करंट है ओशनिक करंट की मतलब ये होता है लाइक जो भी बल्क मास ऑफ वाटर एक डायरेक्शन में मूव होगा इन ए पर्टिकुलर डायरेक्शन फॉर लॉन्गर डिस्टेंसेस उसको हम गल्फ स्ट्रीम बोलेंगे एंड लैब्राडोर करंट कोल्ड ओशनिक करंट क्लियर ये कोल्ड ओशनिक करंट जो भी है when gulf stream and cold oceanic current get in confluence zone they getting in the confluence zone will have the fishing formation इसके बाद वाटर अपवेल होके एक ब्रांच नीचे चले जाएगा कैनरीज करंट के टाइप में और एक नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट ये ब्रिटिश कंडीशंस को पहुंचते ही एज दे आर इन सब पोलर लाइक कूल टेम्परेट लोकेशंस
they will have a moderating effect. Extreme climatic conditions आपको British में मिलेंगे नहीं. Only moderate climatic conditions are found in British. Hence, North Atlantic drift will create a change in this particular British type of climate. Clear? So that is the most important reason why North Atlantic drift reaching towards the British type of climate will develop a fishing zone over there. And also Norway तक पहुँचते Norway का ports को भी open frozen conditions बना के छोड़ेगा. Like throughout the year, you will be experiencing Norway ports open, like maximum 9 to 10 months को. Hence, option B is absolutely the direct statement. Next, sixth question. 30 second time starts now. एक क्वेश्चन में आपको एक वंडर दिखा दूंगा. लाइक वंडर ये है एलिमिनेशन मेथड, जो रोमन सैनी हर बार बताते रहते हैं. ये एलिमिनेशन मेथड से जिन्होंने उन्होंने क्वेश्चन सॉल्व किया था वो बेहतर प्लान था. वही एलिमिनेशन मेथड को मैं अभी बता देता हूं. चाहे आपको ये क्वेश्चन पता ना चले, आपको ये ऑप्शन सही ढूंढना मिले, तो 100% आई विल मेक श्योर यू विल डू राइट इन दिस आंसर. वो एलिमिनेशन मेथड से बना देता हूं. जस्ट 30 सेकेंड्स ले लीजिए और थोड़ा सोच लीजिए इसके बारे में. आपको बता देता हूं वो टेक्निक होता क्या है. दिस इज अ मेथड ऑफ रोमन सैनी. मैं वहां से सीख लिया था और बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये भी बता देता हूं. लाइक रोमन सर हैज सेड दिस पर्टिकुलर एलिमिनेशन मेथड, वो बेहतर काम आ जाएगा. लास्ट 10 सेकेंड्स. डन. अब ये थोड़ा बहुत सोच लीजिए ऑप्शन में. रीजन्स विथ कोल्ड टेम्परेट ब्रिटिश टाइप. ब्रिटिश टाइप का मार्जिन क्या है? वेस्टर्न मार्जिन. वो टेबुलर कॉलम याद है जो मैंने बताया था? टेबुलर कॉलम याद है ना? ब्रिटिश वेस्टर्न मार्जिन पे होगा. तो मैं ये टेबुलर कॉलम को उठा के कहीं भी लगा दो आपको आंसर मिल जाएगा बोल के बोला था. एंड वेस्टर्न मार्जिन में जो भी है वो कैसे ईस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स को इन्फ्लुएंस कर सकता है? तो ऑब्वियसली ईस्ट तो नहीं है. चिली तो ये पता नहीं, साउथ अफ्रीका पता नहीं, ये छोड़ो. ईस्ट एशिया बता रहा हूं. आप ब्रिटिश में बोला था वेस्टर्न मार्जिन, फिर यहाँ पे ईस्ट एशिया बता रहा. ईस्ट एशिया पे क्या है? लाइक लॉरेंशियन टाइप ऑफ क्लाइमेट है. एंड नीचे गए तो लाइक चाइना टाइप है, नीचे गए तो मॉनसूनल टाइप है. वो टेबुलर कॉलम देख लीजिए. तो 100% बिना हमें क्वेश्चन पता चले थोड़ा ये इतने मामले से हम आंसर को निकाल सकते. तो ऑप्शन 1 और 4 तो गलत है. कहाँ पे भी आपको ऑप्शन 1 और 4 मिले उसको एलिमिनेट कर दीजिए. थोड़ा 1, C, D एंड जो बच गया वो 100% आंसर बन जाएगा. समझ गया ट्रिक? एवरीवन अंडरस्टूड दिस ट्रिक? जस्ट बाय नोइंग मिनिमम अमाउंट आप आंसर को ड्रैग कर सकते हो इसमें से. लाइक हाउएवर साउथ अफ्रीका इज नॉट प्रेजेंट, बट हमें पता नहीं है साउथ अफ्रीका में है कि नहीं, क्योंकि साउथ अफ्रीकन लैंड एक्सटेंड्स नॉट बियॉन्ड 38 और 40 डिग्री लैटिट्यूड, एंड ये होगा 45 के ऊपर. हेंस कूल टेम्परेट का बिल्कुल बात ही नहीं है साउथ अफ्रीका रीजन पे. हेंस ये तो गलत बात है, बट आपको ना पता बिना पता चले आप इजीली आंसर को लिफ्ट कर सकते. हेंस ऑप्शन बी इज एब्सोल्युटली ट्रू स्टेटमेंट फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. थोड़ा ये पढ़ लीजिए, आपको कहाँ पे आपको ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट मिल जाएगा. डन. सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं. लाइक 7th. क्वेश्चन विद रेफरेंस टू क्लाइमेट ऑफ न्यूजीलैंड एंड तस्मानिया कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. क्या होगा न्यूजीलैंड एंड तस्मानिया में? क्या होगा ये 100% मैं बताऊं, आप गलती करके बैठेंगे. देख लीजिए आप आंसर, क्वेश्चन को पढ़ लीजिए. 100% आप गलती करेंगे. एंड न्यूजीलैंड तो पता ही है ना, ये आइलैंड का नेशन है. एंड तस्मानिया तो कोस्टल लाइक आइलैंड है ये भी. पढ़ लिए आंसर, ढूंढ लिए गलत आंसर, ढूंढ लिए सबने. 100% गलत आंसर ढूंढे हो. क्यों गलत आंसर ढूंढे ये बता देता हूं आपको, ठीक है. लाइक न्यूजीलैंड तस्मानिया कोस्टल रीजन है, ये हम देख लेते. लाइक दीज रीजन लैक ड्राई सीजन. हाँ भाई सही है.
लाइक मेरीटाइम इन्फ्लुएंस होगा, बारिश कंटिन्यूअसली होता रहेगा, ड्राई सीजन तो बिल्कुल बात नहीं है, देयर क्लाइमेट इज टर्म्ड एज ओशनिक क्लाइमेट, हाँ बिल्कुल सही है, मेरीटाइम इन्फ्लुएंस है ये भी सही है, ड्राई सीजन तो नहीं है, ओशनिक क्लाइमेट सही है, एंड एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर इज एक्सट्रीम इन दिस रीजन एज दे डोंट हैव लार्ज लैंड मासेस, ये भी सही है भाई। तो ऑप्शन तो ऑल ऑफ दिस होना था, आपने तो गलत करके दिए थे, नन ऑफ दिस दिए थे, आप गलत है, बोलो लाइक आई एम नॉट रॉन्ग डियर। आप थोड़ा सा इसको भी ध्यान में रखना है, यहाँ पे करेक्ट नहीं पूछ रखा, यहाँ पे इनकरेक्ट पूछ रहा है, यहाँ पे इनकरेक्ट पूछ रहा है, ही इज आस्किंग इनकरेक्ट। इसमें तीनों ऑप्शन जो भी दिया है इसमें एक भी इनकरेक्ट नहीं है, इसीलिए नन ऑफ दिस ऑप्शन बनेगा, गलती करके बैठे सब लोग, इसीलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना बहुत जरूरी है। लाइक करेक्ट दिया है, लाइक वो करेक्ट पूछ रहा है कि इनकरेक्ट पूछ रहा है, ये ध्यान में रख के काम करना 100% जरूरी है। आप 120% अगर प्रैक्टिस बिना प्रैक्टिस गए एग्जामिनेशन हॉल को, 100% 10 क्वेश्चन बीच बीच में ऐसे मिलेंगे आपको, क्योंकि अब तक तो 6 क्वेश्चंस तक मैं कंटिन्यूअसली व्हाट इज करेक्ट पूछता रहा, एंड अब व्हाट इज करेक्ट बोलते रहे, एंड अब क्या हुआ था लाइक डायरेक्टली एक क्वेश्चन बीच में आ गए, तो आप ये क्वेश्चन को पढ़े ही नहीं, क्योंकि मैं 30 सेकंड टाइम दिया था, आप सिर्फ ये पढ़ के आंसर को ढूंढ निकाले, तो हेंस दिस टाइप ऑफ मिस करेक्शंस विल 100% हैपन इन योर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशंस, इसको थोड़ा अवॉइड कर दीजिए। 120% पूरा कोने का क्वेश्चन पढ़ने का मकसद रखिए, 120% आप ये मकसद रखिए लाइक पूरा कोने पे क्वेश्चन को पढ़े, दोबारा पढ़े, एंड 120% वो क्वेश्चन आपका माइंड में आ जाए, नहीं तो आप क्वेश्चन को स्किप करके आगे क्वेश्चन को जाइए एटलीस्ट, डन। सो आंसर इज डी, दिलाइन ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट रिसीव रेनफॉल थ्रू आउट द ईयर, दिस इज एब्सोल्युटली, जो भी मैंने दिया था वो ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट का। 8th one, ये भी थोड़ा बहुत गलती करेंगे सब लोग, अब यहां पे तो करेक्ट दे रखा हूं, ये मत देखते बैठे, ऊपर का क्वेश्चन देखिए बस। डन, सॉइल इज एसिडिक पुअर एंड न्यूट्रिएंट्स, तो सॉइल इज एसिडिक पुअर एंड न्यूट्रिएंट्स की मतलब होता है हाई रेनफॉल बनेगा, ये याद में रख लीजिए, विथ थिन कवर ऑफ सॉइल कैन बी फाउंड इन, ये आंसर क्या हो सकता है लाइक रेनफॉल ज्यादा है भाई, थिन कवर ऑफ सॉइल है, तो रेनफॉल ज्यादा है तो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट्री नहीं बन सकता, तो ये ऑप्शन को हटा दीजिए। बीसी है, चले गया एलिमिनेशन मेथड बाय रोमन सैनी की फॉर्मूला से, दो ऑप्शन तो निकाल दिए हमने, इधर पूरा गलती होगा नहीं तो सिर्फ एक बोरियल फॉरेस्ट बचेगा, यही क्वेश्चन है, बोरियल फॉरेस्ट कहां मिलता है ये देख लेते। टेम्परेट फॉरेस्ट में तो मुझे इतना तक याद है लाइक जो भी टेम्परेट फॉरेस्ट होता है वो न्यूट्रिएंट्स से पुअर नहीं होता, वो स्ट्रॉन्गली न्यूट्रिएंट्स होता है लाइक उसमें, एंड थिन कवर हमारे को सब जगह माउंटेनियस हिली रेंजेस में मिलेगा, लाइक वी वुड बी फाइंडिंग थिन कवर ऑफ सॉइल इन द माउंटेनियस रीजंस, हेंस टेम्परेट फॉरेस्ट तो माउंटेन रीजंस पे बनेंगे नहीं, हेंस जो भी ऑप्शन बाकी है वो बोरियल फॉरेस्ट है, हेंस थ्रू एलिमिनेशन मेथड वी हैव सॉल्व वन अनदर क्वेश्चन, क्लियर, बाय दिस चीट कोड, यूजिंग दिस चीट कोड, लाइक रोमन साइनी हैज मेंशनड हैज क्रिएटेड अ लेक्चर ऑन चीप कोड्स एंड चीप ट्रिक्स टू सॉल्व MCQs in the examinations which are conducted by UPSC or Staff Selection Commission. वो मेथड को हर जगह आप यूज कर सकते हो, लाइक विथ मिनिमम अमाउंट ऑफ नॉलेज ऑफ MCQs को 100% क्रैक करके ये एग्जामिनेशन तो निकाल देंगे, बट कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी भी चाहिए, क्योंकि मेंस को निकालना इतना आसान नहीं, आप अगर मेंस का क्वेश्चन देखे पूरा लाइक दे आर डेलिबरेटली आस्किंग समथिंग एल्स विच वी डोंट रीड, देन वो यूपीएससी एग्जामिनर जो भी क्वेश्चन देता है लाइक ही इज वॉन्टेडली आस्किंग द थिंग्स विच जनरली स्किप ऑफ, देन सो हेंस ऑप्शन ए, स्टॉर्म अप्लाइड टू ह्यूज एरिया डेंस कोनिफेरस फॉरेस्ट इन नॉर्थ अमेरिका नॉर्थन यूरोप एंड एशिया, करेंगे इट हाई लैटिट्यूड्स वेयर द क्लाइमेट इज कैरेक्टराइज्ड बाय वेरी कोल्ड विंटर्स यूजुअली अबव 40 सेंटीमीटर्स ऑफ रेनफॉल एंड शॉर्ट समर ग्रोइंग सीजंस, ये थोड़ा बहुत लिख लीजिए आप काम आ जाएगा। नेक्स्ट 9th one, द ग्रेटेस्ट सिंगल बैंड ऑफ कोनिफेरस फॉरेस्ट इन द वर्ल्ड, एंड एक इसका एक क्लू बना देता हूं,
क्लू ये है, ये तो टंड्रा बन गया, इसका तो कुछ काम का नहीं है। तो ये कोनिफरेस्ट फॉरेस्ट मिले आपको, ये जो भी मिले लाइक ये रीजन पे होना है, लाइक समवेयर बिटवीन 45 टू 65 डिग्री लैटिट्यूड। अगर उसमें नहीं है, नहीं दिखा रहा है, तो आप एलिमिनेट कर सकते हैं आराम से। द सिंगल बैंड ऑफ कोनिफरेस्ट फॉरेस्ट, सबको पता है ना कोनिफरेस्ट फॉरेस्ट होता क्या है, लाइक ट्रीज वुड बी डेवलप्ड इन कोन शेप, क्योंकि वहां पे अगर स्नोफॉल हुआ तो वो स्नोफॉल को आप उतना लाइक इट कैन बी इजीली लाइक स्काइपिंग ऑफ लाइक इट कैन इजीली मेक द स्नो टू रीच द ग्राउंड सर्फेस, इसीलिए वो ट्रीज जो भी जनरेट होता है वो कोन शेप में मॉडिफाई हो जाते हैं। डन। सो ऐसा कोनिफेरेस्ट फॉरेस्ट, सिंगल बैंड ऑफ कोनिफेरेस्ट फॉरेस्ट, ये नहीं कि वेस्टर्न यूरोप में नहीं मिले, नॉर्थन यूनाइटेड स्टेट्स में भी मिलेगा, बट सदर्न पेरू में आउट ऑफ बॉक्स, क्लियर, वो तो बिटवीन ट्रॉपिकल लोकेशन है, तो इसमें मिलेगा बट उतना ज्यादा नहीं मिलेगा। जो कि साइबीरिया रीजन है, क्लियर, साइबीरिया इज अ रीजन इन रशिया वेयर द सेंट्रल साइबीरियन रीजन इज मोस्टली डोमिनेटेड विद द कोनिफेरस फॉरेस्ट, लाइक सच काइंड ऑफ सिंगल बैंड ऑफ कोनिफेरस फॉरेस्ट इज फाउंड इन साइबीरिया रीजन, क्लियर। सो आप कोनिफेरस फॉरेस्ट का डिस्ट्रीब्यूशन देखें, यूरोप में भी है, वेस्टर्न यूरोप में, एंड ये होता है साइबीरिया रीजन, ये सिंगल स्ट्रेच ऑफ कोनिफेरस फॉरेस्ट पूरा जगह पे साइबीरियन रीजन पे अटका हुआ है। नॉर्थन यूएसए इज ऑल्सो हैविंग सम पोर्शंस बट नॉट एक्सट्रीमली, नॉर्थन कैनेडा है भाई बट साइबीरिया से ज्यादा नहीं। ये पूरा जो भी मैप दिखा रहा हूँ, क्लियर, यहाँ पे आपको पूरा पूरा कोनिफेरस फॉरेस्ट मिलेगा, हेंस ये साइबीरिया रीजन होगा, परफेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते, लाइक फिर से ध्यान में आया, लाइक करेक्ट करेक्ट दे रखा है ये, इस पे ज्यादा ध्यान मत दीजिए, फिर क्वेश्चन का टाइम नहीं मिलता। योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। Your time is up. The Siberian climate. पहले Siberian climate आते ही continental margin, ये याद रख लीजिए। The absent in southern hemisphere due to reason आपको पता है, like relatively absence of land in the southern hemisphere in the higher latitudes, clear? So there is 100% absence on the land. Strong oceanic influence on the climate reduces the severity of water. Strong oceanic influence on the climate reduces the severity of the water. Hence, C becomes the option. Hence, both A and B, जो भी option दिया है, वो 100% true है। ताकि आपको देखे, like A दिखा देता हूँ। Southern hemisphere में Siberian climate तो यहाँ पे रहना है, यहाँ पे तो land है ही नहीं। Clear? यहाँ पे तो आपको land दिख रहा नहीं, but इतना higher latitude पे land दिख रहा है। Hence, Siberian climate is absent in southern hemisphere due to relatively absence of land. Yes, I strong oceanic influence on the climate which reduces the severity. Both of these statements which have been given, they are 100% true. Next question. Eleventh. As we move from taiga to tundra. Taiga kya hota hai? कोल्ड टेम्परेट में लाइक 45 टू 65, 65 टू 90, ये रीजन को टाइगा बोलेंगे हम, लाइक दिस रीजन बिटवीन 45 टू 65, दिस इज कॉल्ड एज टाइगा, एंड 65 टू 90 इसको टंड्रा बोलेंगे। हाँ, आप देख लीजिए, एज वी मूव फ्रॉम टाइगा टू टंड्रा, टाइगा टू टंड्रा, व्हाट हैपेंस? मतलब when you are moving from south to north pole, let's examine in this way. अब देख लेते क्या ऑप्शन दिया, करेक्ट पूछ रखा है, करेक्ट पूछ रखा है, अब देख लेते। The average vegetation height reduces. हाँ, यह सही बात है, क्योंकि टाइगा में कोनिफेरस फॉरेस्ट का हाइट ज्यादा होगा, एंड जब टंड्रा की जगह मूव हो जाएंगे, यहाँ पे मॉसेस, लाइकन्स, ग्रासेस, श्रब्स, ऐसा चीज मिलेंगे, तो ऑब्वियसली हाइट तो रिड्यूस होगा, एंड वेजिटेशन बिकम्स मोर स्कैटर्ड, वेजिटेशन बिकम्स मोर स्कैटर्ड, ये भी ट्रू है, एंड डेप्थ ऑफ परमाफ्रॉस्ट, परमाफ्रॉस्ट की मतलब कंटिन्यूस जो भी फ्रोजन स्टेट है
वो पूरा फ्रोजन स्टेट हमारे को मिलेगा, उसको परमाफ्रॉस्ट बोलेंगे. लाइक व्हेन वी आर मूविंग नॉर्थर्न वर्ल्ड, परमाफ्रॉस्ट इंक्रीजेस रादर डिक्रीजेस, ये गलत है. एंड हेंस ऑप्शन वन एंड थ्री जो भी दिया है दे आर एब्सोल्युटली परफेक्ट. डन. सो 11th क्वेश्चन का आंसर बन गया बी. द कॉजल फैक्टर्स आर कोर्स लोअर टेम्परेचर, एब्सेंस ऑफ फर्टाइल सॉइल एंड पुअर प्रेसिपिटेशन इन दिस रीजन. 12th, the total precipitation of Siberian climate is decided by which of the following factors? And यहाँ पे correct पूछ रखा है. अब पढ़ लीजिए, पहला question पढ़ लीजिए, बाद में यहाँ पे देख लीजिए. Like correct पूछ रहा है कि like incorrect पूछ रहा है. Then move to the question. Your time starts now. The time is up. Clear? So the total precipitation of Siberian climate is decided by proximity to poles. हाँ भाई सही है, क्योंकि proximity to poles का मतलब ये होता है like decrease in insulation. जब insulation decrease होगा तो evaporation नहीं बनेगा. तो obviously proximity to the poles will give the perfect reason for the Siberian climate to have less precipitation. ये सही है. टेम्परेट मॉनसून्स, क्लियर? सो टेम्परेट में भी हमारे को मॉनसून मिलेगा, लाइक वो टेम्परेट मॉनसून्स भी रीजन हो जाएगा. पेनिट्रेशन ऑफ साइक्लोन्स, यहाँ पे टेम्परेट साइक्लोन्स बनेंगे, लाइक टॉर्नेडोज बनेंगे, उसका हिसाब से उसका रेनफॉल डिसाइड हो जाएगा. सो ऑल द ऑप्शंस जो भी दिया है यहाँ पे, ऑल ऑफ दिस अबव दे आर परफेक्टली ट्रू. अब थोड़ा यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देख लीजिए. फैक्टर्स सच एज एक्सपोजर टू वेस्टर्लीज, temperate monsoons and cyclones affect rainfall considerably. Eastern Siberia has over 20 inches being moisted by southeastern monsoon from the Pacific Ocean. ये भी सही है. Hence option D becomes the answer. Next, ये तो easy है. आप इसको like गलत कर ही नहीं सकते. 32nd time starts now. टाइम इज अप. मॉसेस दैट ग्रो इन टंड्रा रीजन, टंड्रा रीजन में मॉसेस ग्रो होगा एंड लाइकेंस ग्रो होगा. एंड अब देख लेते, इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ एल्गे एंड फंगे सिमिलर टू दैट ऑफ लाइकेंस. अगर एल्गे एंड फंगे का कॉम्बिनेशन होता तो लाइकेंस ही बोलते, तो मॉसेस क्यों बोलते? ये तो गलत है. नेक्स्ट देख लेते, ग्रीन प्लांट्स दैट कैन मैन्युफैक्चर देयर ओन फूड, दिस इज एब्सोल्युटली ट्रू. A remote species of fungi, this is absolutely wrong. An insectivorous plant that feeds on biocontrol agents, इतना ज़्यादा तो नहीं मिलेगा. Biocontrolling agents वो tundra region में मिल नहीं पाएगा. It is very least that we find biocontrolling agents over there. Hence, this is most perfect suitable option over here. Like mosses are small green flowerless plants that typically grow in dense green clumps or mats, often in damp shadow locations. They are somewhat similar to algae but not fungi, except they have complex structure that resembles stems and leaves. Because they contain chlorophyll, mosses can manufacture their own food. Ye yaad rakh lijiye, mosses, they can grow their own food. This is the absolute option. Option B becomes the perfect explanation of mosses. Next, ab fir se aa gaya bhai. ये तो निकाल देंगे, 10 सेकंड भी दूंगा नहीं ये क्वेश्चन को. मॉसेस एंड लाइकेंस कैन बी फाउंड इन विच ऑफ द फॉलोइंग. यार ये तो 100% अब तक जो भी डिस्कस कर रहा है मॉसेस लाइकेंस पे डिस्कस हो रहा है. लाइक टंड्रा वेजिटेशन इज एब्सोल्युटली ट्रू आंसर. टंड्रा वेजिटेशन डन. एंड ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, देन डेजर्ट वेजिटेशन, टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट. अगर यहाँ पे कोडिंग दिया होता, कंसिडर द कोड्स ए ओनली, ए एंड बी, बी एंड सी, ऑल ऑफ दे बो, आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं. लाइक आप यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, सिर्फ आपको ये मिलेगा टंड्रा रीजन पे, क्योंकि मॉसेस एंड लाइकेंस को अगर हम ट्रॉपिकल लोकेशन जहाँ पे डेंस पॉपुलेशन पे लाके रखे, यहाँ पे जितने भी अर्बनाइजेशन हो रहा है, यहाँ पे जितने भी क्लाइमेटिक इंपैक्ट हो रहा है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, लाइक उसके हिसाब से मॉसेस एंड लाइकेंस जियेंगे नहीं.
clear? Hence tundra vegetation is absolutely true. Agar is question, is type of questions mein आपको कोडिंग भी दिया जाए, इस कोडिंग पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, सिर्फ एंड सिर्फ टंड्रा वेजिटेशन, सिर्फ एंड सिर्फ टंड्रा रीजन्स में आपको ऐसा जो भी टंड्रा वेजिटेशन लाइक मॉसेस एंड लाइकेंस है वो मिलेंगे. अपार्ट फ्रॉम दैट वी वोंट फाइंड एनीवेयर. द ग्रोथ ऑफ नेचुरल वेजिटेशन इन टंड्रा रीजन इज वेरी लिमिटेड. ओनली मॉसेस एंड लाइकेंस एंड वेरी स्मॉल श्रब्स आर फाउंड हियर. इट ग्रोज ड्यूरिंग वेरी शॉर्ट समर्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आप कर लेंगे आराम से. In which of these regions the thickness of weathering would be the greatest? Taiga zone, semi-desert regions, tropical forest zone, grasslands. Taiga zone pe to weathering agent pata nahi, yahan pe to wind zyada hoga weathering agent, grasslands pe to zyada nahi ho payega. It is direct answer bata deta hu, tropical forest zone which experiences maximum weathering. वेदरिंग प्रोसेस, वेदरिंग का मतलब ये होता है, लाइक वेदरिंग तीन तरीके की होता है, लाइक वी हैव फिजिकल वेदरिंग, वी हैव केमिकल वेदरिंग, वी हैव बायोलॉजिकल वेदरिंग. डन. सो वेदरिंग प्रोसेसेस आर कंडीशनड बाय मेनी कॉम्प्लेक्स जियोलॉजिकल क्लाइमेट टोपोग्राफिक एंड वेजिटेटिव फैक्टर्स. क्लियर? हेंस वेजिटेटिव फैक्टर्स, ट्रोपोग्राफिक फैक्टर्स, क्लाइमेट फैक्टर्स. क्योंकि वेदरिंग जो भी होता है, फिजिकल वेदरिंग, इसमें फैक्टर्स जो भी होता है, टेम्परेचर होता है, प्रेशर होता है, रनिंग वाटर होता है, आइस कैप्स होता है, लाइक दीज आर द मेजर फैक्टर्स ऑफ फिजिकल वेदरिंग. डन. सो केमिकल वेदरिंग तो ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, हाइड्रोजन हो गया. बायोलॉजिकल वेदरिंग होता है वेजिटेशन एंड ह्यूमन बींग्स, एंथ्रोपोलॉजिक फैक्टर्स जो भी है, उससे रॉक्स का डिसइंटीग्रेशन जो भी बने और सॉइल का डिसइंटीग्रेशन जो भी बने उसको हम वेदरिंग प्रोसेस बोलेंगे. एंड ये टोपोग्राफिकल कंस्ट्रेंट्स जो भी दिया है, दीज आर एब्सोल्युटली मोस्टली फाउंड. अगर आप पे देखे इतने ज्यादा सारे फैक्टर्स तो डेजर्ट पे मिलेंगे नहीं, टाइगर रीजन आउट ऑफ रेंज, ग्रासलैंड मिलेंगे नहीं. डेंस थिंग इज फाउंड ओनली इन ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जोन. नॉट ओनली वेदरिंग प्रोसेस डिफर फ्रॉम क्लाइमेट टू क्लाइमेट, बट ऑल्सो द डेप्थ ऑफ वेदरिंग, द मेंटल डिफर्स फ्रॉम वन रीजन टू अनदर रीजन. सो हेंस दिस इज द परफेक्ट ऑप्शन फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन एंड दिस इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस लेक्चर. होप यू हैव एंजॉयड दिस लेक्चर. क्लियर? एंड आपको और ज्यादा पढ़ना है, और ज्यादा डेप्थ में जाना है, आप थोड़ा अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म पे आइए, आप सब्सक्राइब कर दीजिए. सब्सक्रिप्शन का प्राइजेस जो भी है 35,000 हो, 56,000 हो, वो बढ़ता जा रहा है. लाइक अक्टूबर 1st से दे आर गोइंग टू बी इंक्रीज्ड. सो पीपल हु आर प्लानिंग टू टेक द पर्टिकुलर सब्सक्रिप्शन डन ऑफ अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म, दैट सब्सक्रिप्शन यू टेक इट बिफोर अक्टूबर 1st इटसेल्फ. क्लियर? एंड if you have liked this lecture, please give a like symbol, and for continuous notifications please click on the bell icon, and also subscribe to Unacademy Studios Race channel, which is the largest channel for UPSC. And if you have liked this lecture, please share this lecture on your social website so that this lecture would be reaching more and more. And continuously follow all the lectures which I am making in this series. Some questions may be dry, some questions may be more wet in nature according to geography. Like some questions are more interesting and some questions are very dry in nature. So follow each and every question. I'll try to cover almost all the aspects of geography in the 100 lecture series, including the map work which generally is being asking in UPSC in the present context. And आपका जो भी ये lecture देख रहा है उसके नीचे description form है. वहाँ पे डिस्क्रिप्शन फॉर्म में जाके लाइक आपका एक फीडबैक फॉर्म मिलेगा, वो लिंक पे क्लिक कर दीजिए. एंड प्लीज डू गिव द फीडबैक. इट टेक्स लेस देन 60 सेकेंड्स टू गेट द फीडबैक डन. सो योर फीडबैक इज वेरी वैल्यूबल फॉर अस. आपका जो भी फीडबैक है उसे हम आगे जाके और बेहतर बन के आपके लिए आएंगे. तो 100% वो फीडबैक दे दीजिए फीडबैक फॉर्म पे, एंड शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए अनअकैडमी स्टूडियोज प्लेटफॉर्म, एंड प्लीज क्लिक ऑन द बेल आइकॉन. Hence, thank you for watching this lesson. Have an awesome day. Jai Hind.